एक जंगल में एक खरगोश और एक बिल्ली रहते थे। खरगोश का नाम रॉकी था और बिल्ली का नाम मिट्टी था। वे दोनों अलग अलग दुनिया से ताल्लुक रखते थे, लेकिन फिर भी वे अच्छे दोस्त बन गए। एक दिन रॉकी ने मिट्टी से कहा, मिट्टी, तुम्हारी चाल कितनी तेज है। मिट्टी ने मुस्कुराते हुए कहा, रॉकी, तुम्हारी कूद कितनी ऊंची है। रॉकी ने कहा, मिट्टी, तुम्हारी चाल और मेरी कूद का संयोजन अद्भुत होगा। मिट्टी ने कहा, हाँ रॉकी, हम दोनों मिलकर कुछ भी कर सकते हैं। और इस तरह रॉकी और मिट्टी ने साथ में कई अद्भुत कार्य किए।